السلام علیکم. پاور ڈسٹریبیوشن اینڈ یوٹیلائزیشن کی اس لیکچر سیریز کا یہ اگلا لیکچر ہے جس میں وی آر گوئنگ ٹو لک ایٹ اربن سب اربن اینڈ رورل ڈسٹریبیوشن سسٹمز. اچھا سب سے پہلے اربن سب اربن سے پہلے ہم لوگوں نے ایک چیز سمجھنی ہے کہ کامن جو ہمارے پاس پرائمری ڈسٹریبیوشن سسٹم ہوتا ہے وہ ہمارے پاس ڈفرینٹ شیپس اور سائزز میں اس کے فیڈرز اویلیبل ہوتے ہیں. فیڈر سے مراد فیڈر جیسے ہم لوگوں نے لاسٹ لیکچر میں دیکھا تھا, فیڈر کسی ایسی چیز کو کہتے ہیں جو کہ ایک پوائنٹ سے اگلے پوائنٹ تک الیکٹریسٹی کو فیڈ کرا رہا ہو, اسے فیڈر کہا جاتا ہے. جس پوائنٹ سے فیڈ کرائی جائے اس پوائنٹ کو فیڈر کہا جاتا ہے. اب ہمارے پاس بہت زیادہ طرح سے ہمارے پاس فیڈرز آ سکتے ہیں, جس میں سنگل ایک مین لائن آ سکتی ہے, ایکسپریس فیڈر آ سکتا ہے, بہت زیادہ ٹیپ فلو فیڈر آ سکتے ہیں. اس سلائڈ میں ہم لوگوں کو سنگل مین لائن دکھ رہی ہے, ساتھ میں ایکسپریس فیڈر بھی دکھ رہا ہے. سنگل مین لائن میں اگر آپ دیکھیں تو ایک سمپل مین لائن چل رہی ہے جس کو ایک جگہ جگہ پہ ٹیپ کیا جا رہا ہے اور جہاں سے بہت زیادہ کنیکشنز نکل رہے ہیں. اگر ایکسپریس فیڈر کی بات کریں تو ایکسپریس فیڈر بالکل انٹیپ چل رہا ہے ایک پوائنٹ کے بعد سے, اور جہاں سے اس کو پھر ٹیپ ہونا اسٹارٹ ہونا ہے وہاں سے ٹیپ ہونا اسٹارٹ ہو رہا ہے. تو بہت لانگ ڈسٹینس تک اس کو کوئی بھی آؤٹ لیٹ سے ٹیپ نہیں کیا جا رہا. یہ ڈفرینس ہے سنگل مین لائن میں اور ایکسپریس فیڈرز میں. تو ہمارے پاس جو گھروں کے آس پاس ہمارے مطلب جو یوزلی شہروں کے جتنے سسٹم ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے سنگل مین لائن ہوتے ہیں, لیکن اگر بات کریں کوئی لائن کراچی کے کسی پاور اسٹیشن سے حیدرآباد جا رہی ہے تو وہ ایکسپریس فیڈر کے تحت چلی جائے گی, جہاں سے اس لائن کو بیچ میں ٹیپ نہیں کیا جائے گا, حیدرآباد پہنچ کے اس لائن کو اس ایریا کے حساب سے ٹیپ کرنا اسٹارٹ کر دیا جائے گا. تو یہ فرق ہے سنگل مین لائن میں اور ایکسپریس فیڈر. اب بات کرتے ہیں اب اربن سب اربن اور رورل ڈسٹریبیوشن سسٹم کی. اگر ہم بات کریں تو ہمیں سب سے پہلے سسٹم, جب بھی کوئی ایک ڈیزائنر سسٹم کسی ایک پوائنٹ پہ ڈیزائن کرتا ہے تو سب سے پہلے آپ کو پہلا پوائنٹ جو اس کے ذہن میں آنا چاہیے وہ آنا چاہیے کہ میں سسٹم کو کریکٹرائز کیسے کروں, میرا سسٹم کس طرح سے. تو بیسکلی سسٹم ہمارے پاس جو پاور ڈسٹریبیوشن سسٹم ہے وہ لوکیلٹی یا ایریاز کے حساب سے تین جگہوں میں ڈیوائڈ کر دیتے ہیں, اربن سسٹم, سب اربن سسٹم اور رورل ڈسٹریبیوشن سسٹم. جیسے نام سے پتہ چل رہا ہے اربن سسٹم کسی بھی ڈینسلی پاپولیٹڈ ایریا یا شہر کے اندر جو بھی پاور سسٹم چل رہا ہوگا وہ اربن سسٹم ہے. پھر سب اربن سسٹم کوئی بھی ایسا ایریا جو کہ سب اربس میں چل رہا ہوگا, ریزیڈینشیل ایریاز میں جو مطلب شہر کے ارد گرد سٹیز کے ارد گرد سب اربن ایریاز ہیں وہاں جو سسٹم الیکٹریسٹی پرووائڈ کر رہا ہوگا وہ سب اربن ہوگا. اس کے بعد تیسرا سسٹم ہمارے پاس رورل ڈسٹریبیوشن سسٹم آتا ہے جو گاؤں دیہاتوں میں یا پھر فارمز میں کھیتوں میں الیکٹریسٹی پرووائڈ کرتا ہے. تو یہ سارے کے سارے سسٹم اپنی کریکٹرسٹکس کے حساب سے ڈفرینٹ ہوتے ہیں, کبھی لوکیشن کے حساب سے بھی ڈفرینٹ ہیں, نمبر آف یوزرس کے حساب سے بھی ڈفرینٹ ہیں, ڈینسٹی کے حساب سے بھی ڈفرینٹ ہیں, اس کے علاوہ کسٹمرس کی جو وولٹیج لیولز ہیں اس کے حساب سے بھی ڈفرینٹ ہیں. تو یہ سسٹمز ہمارے پاس الگ الگ طرح سے ہوتے ہیں, کوئی سسٹم تھری فیز ہے, کوئی ہمارے پاس سسٹم سنگل فیز ہے, کوئی سسٹم ہمارا انڈر گراؤنڈ ہوتا ہے, اس میں کوئی سسٹم ہمارا اوور ہیڈ ہوتا ہے. ان لیکچرز میں ہم نے آگے چل کے یہی دیکھنا ہے کہ سسٹم ہم کس طرح سے ڈیزائن کرتے ہیں اور کس طرح سے ہم فوکس ڈالتے ہیں کہ کس کو انڈر گراؤنڈ رکھیں اور کس کو اوور ہیڈ رکھیں. اچھا اب ان سسٹم میں سب سے بیسکلی امپورٹنٹ ایریاز ہمارے پاس کیا چیز آتی ہے کہ ہم لوگوں نے جب بھی الیکٹریسٹی پرووائڈ کرنی ہے تو الیکٹریسٹی پرووائڈ کرتے ہوئے سب سے امپورٹنٹ چیز ہمارے پاس جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے کہ ریلائبل ہو, الیکٹرک گریڈ ہمارے پاس ریلائبل ہو, ساتھ ساتھ کاسٹ افیکٹو بھی ہو. تو دو ہمارے جو میجر پوائنٹ ہیں جو کوئی بھی بندہ الیکٹریسٹی کسی ایک پوائنٹ سے اگلے پوائنٹ تک پرووائڈ کرنے کے لیے نوٹ کرنا چاہتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو ریلائبلٹی ہمارے سسٹم کی بہت زیادہ ہو اور ساتھ ساتھ کاسٹ افیکٹو سسٹم بھی ہم ڈیزائن کریں. ایسا نہ ہو کہ ہم بہت ہی مہنگا سسٹم ڈیزائن کر دیں جس کو ہم افورڈ خود سے نہ کر پا رہے. اگلا اگر ہم پوائنٹ کی بات کریں تو ہمارے پاس اب جس پوائنٹ کی ہم نے بات کرنی ہے وہ ہے اربن ڈسٹریبیوشن سسٹم. تو اربن ڈسٹریبیوشن سسٹم جیسے کہ نام سے لگ رہا ہے کہ یہ کوئی بھی ایسا سسٹم جو کہ شہر کے اندر موجود ہے یا پھر شہر کے ارد گرد ہے اس کو ہم اربن ڈسٹریبیوشن سسٹم کہتے ہیں. اربن ڈسٹریبیوشن سسٹم میں ہمارے پاس یوزلی جتنے بھی کسٹمرز ہوتے ہیں وہ نان ایگریکلچرل کسٹمر ہوتے ہیں اور ان کو اس وجہ سے پاور جو یوزلی ہم پرووائڈ کرتے ہیں وہ تھری فیز سرکٹس میں پرووائڈ کرتے ہیں. اچھا نان ایگریکلچر ہونے سے ہمارے پاس فائدہ کیا ہو جاتا ہے کہ ہمارے پاس ڈسٹینس کم ہے. تو یہاں اربن ڈسٹریبیوشن سسٹم میں ڈینسٹی بہت زیادہ ہے اور ایک کسٹمر سے اگلے کسٹمر کے درمیان ڈسٹینس ہمارے پاس بہت کم ہے. تو اس اربن ڈسٹریبیوشن سسٹم کو ایسے ڈیزائن کرنا چاہیے کہ ایک تو پاتھ ریڈنڈنٹ, کیونکہ نمبر آف کسٹمر زیادہ ہیں تو ریڈنڈنٹ پاتھ ہو, ایسا نہ ہو کہ اگر آپ کا ایک کوئی فالٹ آ جائے اس فالٹ کی وجہ سے سارا کا سارا آپ کا سسٹم اوور آل بند ہو کے رہ جائے. تو اس لیے اربن ڈسٹریبیوشن سسٹم میں ہمارے پاس سب سے زیادہ ہم لوگوں کو ریلائبلٹی کا خیال رکھنا پڑتا ہے کاسٹ سے زیادہ. اربن ڈسٹریبیوشن سسٹم میں کیونکہ شہر کے اندر اب الیکٹریسٹی پرووائڈ کی جا رہی ہے تو یوزلی یہ سسٹم جو ہوتا ہے یہ انڈر گراؤنڈ سسٹم بھی, سارا کا سارا سرکٹ اس میں انڈر گراؤنڈ بھی چلتا ہے.
और यूजुअली हमारे पास ऐसे तीन तरह के कस्टमर्स होते हैं, रेजिडेंशियल, कमर्शियल और इंडस्ट्रियल। तो हम लोग यूजुअली पावर सप्लाई जो है, पावर जो है वो थ्री फेज की टर्म्स में प्रोवाइड करते हैं। इससे फ़ायदा क्या होता है थ्री फेज से पावर प्रोवाइड करने में, कि रेजिडेंशियल, कमर्शियल, इंडस्ट्रियल और तीनों की रिक्वायरमेंट भी फुलफिल हो जाती है और किसी एक सर्किट पर हमारा लोड भी नहीं पड़ता। तो अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या चीज़ है कि अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में हम रिलायबिलिटी का खास ख्याल रखते हैं कि बहुत ज़्यादा रिलायबल रहे सिस्टम। क्यों? क्योंकि डेंसिटी बहुत ज़्यादा है अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की। उसके बाद अगला हमारे पास जो मेन पॉइंट है कि अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के शहर के अंदर है तो हम लोग सारा का सारा जितना हमारा सर्किट है वो सब अंडरग्राउंड लेके चलते हैं, सारा हमारा सिस्टम अंडरग्राउंड रहता है। उसके बाद अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में तीसरा जो अहम पॉइंट है वो है कि अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में हमने तीन तरह के कस्टमर्स को फुलफिल करनी है, इनकी रिक्वायरमेंट रेजिडेंशियल, कमर्शियल एंड इंडस्ट्रियल। तो यूजुअली हम लोग इसको थ्री फेज सर्किट पूरा का पूरा लोड एज अ थ्री फेज लोड सर्किट में लोड को प्रोवाइड करते हैं ताकि किसी एक स्पेसिफिक सर्किट में हमारा बहुत ज्यादा लोड ना पड़े। और अगला जो हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम आता है वो है सब अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। अब सब अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम मोस्टली जो होता है वो रेजिडेंशियल एरिया होता है, लेकिन इसके अलावा ये थोड़ा सा मिक्स्ड भी है कमर्शियल और इंडस्ट्रियल एरिया के हिसाब से। लेकिन मोस्टली जितना भी हमारे पास सब अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है वो हमारा सब रेजिडेंशियल एरिया है। अब इसके अंदर होता क्या है कि ये थोड़ा सा सिटी से थोड़ा सा दूर होता है, थोड़ा सा कम्यूटिंग डिस्टेंस में होता है, तो यहाँ हम दोनों तरह से काम कर सकते हैं। रेजिडेंशियल भी होती है इसमें, कमर्शियल भी, इंडस्ट्रियल रोड भी है, तो यहाँ पे हम अंडरग्राउंड लाइन्स भी प्रोवाइड कर सकते हैं, चाहे तो ओवरहेड लाइन भी प्रोवाइड कर देते हैं। लेकिन अक्सर जितनी डेवलप कंट्रीज हैं वो अंडरग्राउंड लाइन को इसमें प्रेफर किया जाता है। लेकिन जहाँ थोड़ी अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हैं जैसे पाकिस्तान हो गया, हम लोग यहाँ पे ओवरहेड लाइन्स पे जाते हैं। अच्छा, इस सिस्टम में भी क्योंकि हमारे पास नंबर ऑफ कस्टमर्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं और डिस्टेंस उनके दरमियान बहुत ज़्यादा नहीं होता, क्योंकि घर हैं यूजुअली, हाउसेज हैं, तो वो एक दूसरे के साथ बिल्कुल अटैच होते हैं, तो यहाँ भी थ्री फेज सिस्टम प्रोवाइड किया जाता है ताकि किसी एक सर्किट पर बहुत ज़्यादा लोड ना पड़े। तीसरा जो हमारे पास सिस्टम है वो है रूरल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। अब रूरल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में क्या है कि ये बेसिकली ओपन लैंड है, फार्म्स बहुत ज़्यादा हैं यहाँ पे, एग्रीकल्चर कस्टमर्स बहुत ज़्यादा हैं, इसके अलावा जो रेजिडेंशियल कस्टमर्स हैं वो बहुत छोटे हैं, स्मॉल कस्टमर्स हैं। सही, तो पहली बात यह है कि ये रिमोट सा एरिया होता है, बहुत रिमोट होता है, घर एक दूसरे के करीब भी नहीं होते और ये शहर से भी दूर होता है, तो मेन जो पावर हब है उससे भी काफ़ी दूर ये सिस्टम होते हैं, एरियाज होते हैं। तो रूरल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को जो सप्लाई है वो यूजुअली हम लोग एक्सप्रेस फीडर से प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि लॉन्ग डिस्टेंस फीडर है, लॉन्ग डिस्टेंस पावर सप्लाई हमें प्रोवाइड करनी है, तो एक्सप्रेस फीडर इसके लिए आइडियल हमारे लिए रहता है। फिर रूरल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में हम लोग थ्री फेज की जगह सिंगल फेज पावर सप्लाई को यूज करते हैं। सिंगल फेज पावर सप्लाई यूज करने की मेन वजह ये कि थ्री फेज पावर सप्लाई हमारे पास बहुत एक्सपेंसिव होती है, और जब थ्री फेज हम यूज नहीं करते हैं तो इससे हमारी तो कॉस्ट इफेक्टिव हमारा सिस्टम रहता है। और अगला चीज़ हमारे पास, क्योंकि स्मॉल कस्टमर्स हैं तो उनको सिंगल फेज से भी हम आराम से फुलफिल कर सकते हैं, हमारा मतलब एक सर्किट पर ओवरलोड होने का खतरा नहीं होता, ना एग्रीकल्चर लोड बहुत ज़्यादा होते हैं और ना ही जो स्मॉल रेजिडेंशियल कस्टमर्स हैं उनके लोड बहुत ज़्यादा होते हैं। असल जो हमारे पास लोड आता है वो सारा कमर्शियल और इंडस्ट्रियल सेक्टर का लोड बहुत ज़्यादा होता है, जिसको हम लोग ज़्यादा नहीं रख सकते। अब रूरल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, क्योंकि एक तो बहुत दूर दराज इलाका है, प्लस फिर कस्टमर्स के दरमियान डिस्टेंस भी दूर है और टैपिंग भी हम लोग एक्स्ट्रा सीडर से कर रहे हैं, तो यूजुअली इसको हर जगह पे ओवरहेड लाइंस के तहत के थ्रू बनाया जाता है, क्योंकि अंडरग्राउंड लाइंस हमारे पास बनती भी एक्सपेंसिव है, उनकी मेंटेनेंस भी थोड़ी सी एक्सपेंसिव है, और इसके बनस्बत ओवरहेड हमारे पास इनिशियली भी चीप पड़ती है, और जब उसकी कोई मेंटेनेंस कभी आती है तो वो भी चीप ही रहती है एज कम्पेयर टू अंडरग्राउंड लाइंस। तो रूरल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में मेन चीज़ हम कॉस्ट को देखते हैं और पॉपुलेशन को देखते हैं, और यहाँ पे ओवरहेड लाइंस और सिंगल फेज सप्लाई के साथ हम सिस्टम प्रोवाइड कर देते हैं, एक ही सर्किट होता है और यूजुअली वो सर्किट ओवरलोड नहीं होता आराम से। अच्छा, अगर अब हम बात करें प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की अरेंजमेंट की, तो प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की जो अरेंजमेंट है वो डिपेंड करती है कि जिस जगह पर प्राइमरी वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम लगा हुआ है, कैटर कर रहा है जिस जगह को, उस जगह का मैप कैसा है, लेआउट कैसा है, इस एरिया की शेप कैसी है, स्ट्रीट्स कैसी हैं, इन सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है। तो अलग अलग हमारे पास परमिशंस में ये पावर प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम लग सकता है। सबसे कॉमन जो हमारे पास दो या तीन चीज़ें आती हैं, एक तो हम लोग यहाँ पे जो प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, अगर अर्बन एरियाज़ की बात करें तो सबसे पहले तो हम लोग इसमें एक्सप्रेस फीडर नहीं लगाते, सिंगल मेन लाइन या फिर मल्टीपल मेन लाइंस के तहत इलेक्ट्रिकल सिस्टम्स को लगाते हैं। यूजुअली जो हमारे पास अर्बन सिस्टम्स हैं, रूरल सिस्टम्स हैं, और सब अर्बन और रूरल सिस्टम है वो हमारे पास रेडियल पे चलते हैं, और हमारे पास जो अर्बन सिस्टम है ओवरऑल उसको हम रेडियल से हटा के यूजुअली नेटवर्क सिस्टम पे चलाते हैं।
तो प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम चाहे रेडियल हो या नेटवर्क हो, उसको हम लोग काफ़ी सारे एरियाज में डिवाइड कर सकते हैं। जैसे एक हमारे पास ब्रांच मेन लाइन है, एक हमारे पास वेरी ब्रांच मेन लाइन है, या हमारे पास ओवरऑल कितना हमने एरिया कवर करना है, कितने हाउसेज हैं, क्या डेंसिटी है, किस किस एरिया को कवर कर रहे हैं, स्ट्रीट का नक्शा कैसा है, सब पे डिपेंड करता है। जैसे देख लें, पहले में अगर हम देखें ब्रांच मेन लाइन में देखें, तो हमारे पास एक मेन लाइन है, उससे एक एक दो दो ब्रांचेस निकली हुई हैं। और वेरी ब्रांच मेन लाइन में जो मेन लाइन से ब्रांचेस निकली हुई हैं, उन ब्रांचेस से भी काफ़ी ज़्यादा सब ब्रांचेस निकली हुई हैं, और इवेंचुअली बहुत ज़्यादा ये फैला हुआ सिस्टम है। तो ये सारा का सारा डिज़ाइन जो है कॉमन मतलब प्राइमरी एनर्जी प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का, ये डिपेंड करता है नीड पे, किस एरिया पे है, किस एरिया को कैटर कर रहा है, किस तरह के कस्टमर्स हैं वहाँ पे, क्या ऑब्स्टिकल आ रहे हैं, ऑब्स्टिकल नहीं आ रहे, स्ट्रीट कैसी है, इन सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है। और जब पाकिस्तान की बात करते हैं, तो पाकिस्तान में हम लोगों ने बहुत ज़्यादा और ज़्यादा इनोवेट किया होता है इस डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को। ज़रूरी नहीं है कि पाकिस्तान में वेरी ब्रांच पे हम खत्म करते हैं, वेरी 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 ब्रांच भी आए थे कभी कभार, तो और भी ज़्यादा कोई इनोवेटिव सिस्टम हम लोग यूज़ कर रहे होते हैं पाकिस्तान। अच्छा, सबअर्बन और रूरल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो है, इसमें हमारे पास यूजुअली जो सिस्टम का लेआउट होता है वो कुछ इस तरीके से होता है कि मेन फीडर की लाइन जो है उससे डिफरेंट वो स्ट्रीट में जा रही होती है, और उससे डिफरेंट जो है स्ट्रीट के साइड्स में घरों को या जितनी डेवलपमेंट्स हैं या और डिफरेंट सेटलमेंट्स हैं उनको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जा रही होती है। अब रेडियल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हम इसमें यूजुअली यूज़ करते हैं कॉस्ट इफेक्टिव होने की वजह से, और आराम से इन पे इलेक्ट्रिक बहुत जितना जितना ज़्यादा इसको टैप कर सके रेडियल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में, उतना ज़्यादा टैप करके फाइनली हम इलेक्ट्रिसिटी इसको लोड्स को प्रोवाइड कर रहे होते हैं। अच्छा, जो जितने हमारे लॉन्ग डिस्टेंस, अगर कोई हमारे पास सब स्टेशन से कोई दूर एरिया है उसको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करनी है, तो हम उसके लिए एक्सप्रेस हीटर को भी यूज़ कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है लोड टू लोड, जो सब स्टेशन करीब होगा उसके लिए ऑब्वियसली हम लोग नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन फीटर्स यूज़ करेंगे, और जो हमारे पास दूर होंगे उसके लिए हम लोग एक्सप्रेस डिस्ट्रीब्यूशन फीटर्स को यूज़ करेंगे। अब सब अर्बन में यूजुअली हम लोग थ्री फेज लाइंस को रन करते हैं, जो कि काफ़ी देर तक रन की जाती हैं बिफोर उनको कोई टैप किया जा सके। सर्किट्स जो होते हैं वो डिपेंड करते हैं आपके फीडर के ऊपर, सर्किट सारे, और इसके अलावा कुछ सर्किट इसके अंदर आपके फीडर के अंदर, कुछ सर्किट जो हैं ओवरऑल आपके सिस्टम के अंदर वो एक्सप्रेस फीडर के सर्किट भी हो सकते हैं। मतलब जितना ज़्यादा सबस्टेशन से दूर होगा, जिस एरिया को आपने इलेक्ट्रिक स्ट्रीट जितनी ज़्यादा दूर होगी सबस्टेशन से, उतना ज़्यादा एक्सप्रेस फीडर यूज़ होने का चांस ज़्यादा है, उतना बड़ा एक्सप्रेस फीडर उसके लिए यूज़ किया जा सकता है। फिर अगर हम बात करें तो इसके अंदर रेडियल सिस्टम को, क्योंकि हम रेडियल सिस्टम यूज़ कर रहे हैं अब, लेकिन रेडियल सिस्टम की हम इम्प्रूव रिलायबिलिटी को थोड़ा सा इम्प्रूव करने के लिए अगर हम बात करते हैं, ट्राई करते हैं, तो हम लोग बेसिकली काम क्या करते हैं कि अगर फॉर एग्जांपल आपके पास दो पीएमटीज कनेक्टेड हैं, आप मतलब घरों के एग्जांपल से ले लें कि दो, अगर आपके पास दो पीएमटीज हैं मौजूद, तो करते क्या है कि दोनों पीएमटीज के बीच में एक कनेक्टिंग स्विच लगा देते हैं, ओवरलोड रिले स्विच लगा देते हैं, जो कि जब अगर कभी फॉल्ट आ जाए और एक पीएमटी मतलब दो एक पीएमटी दोनों पीएमटीज का काम ले सकती है, कुछ लोड ले सकती है, झेल सकती है, तो वो स्विच ऑफ करके मतलब ऑन करके कनेक्ट करके क्लोज करके हम उस एरिया को भी मतलब दोनों के दोनों जो जो फॉल्टी एरिया है उसको भी जो करेक्ट पीएमटी है वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन अगर ऐसा नहीं हो सकता, कोई पीएमटी प्रोवाइड नहीं कर सकती, तो उस स्विच को क्लोज नहीं किया जाता। इसकी अगर एग्जाम्पल देखें तो इसकी एग्जाम्पल हमारे पास ये मौजूद है, ये डायग्राम हमारे पास इस चीज़ की एग्जाम्पल मौजूद है। इसमें देखें हमारे पास दो, एक रेडियल सिस्टम ये लगा हुआ है, एक रेडियल सिस्टम हमारे पास ये लगा हुआ है, टोटली एक ब्रेकर है, कोई रिडंडेंट पाथ नहीं है इनके लिए, और ये सारा का सारा इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहे हैं। इनके दरमियान एक टाई स्विच लगा हुआ है, जो कि दोनों के दोनों सप्लाईज के दरमियान लगा हुआ है। अब होता क्या है कि एट टाइम्स कभी फॉल्ट आ जाए किसी भी सिस्टम में, फॉर एग्जाम्पल इस सिस्टम में फॉल्ट आ जाए, तो ये टाई स्विच को हम क्लोज कर देते हैं, और अगर ये सिस्टम इसको बर्दाश्त कर सके, कंडीशन क्या है, अगर ये सिस्टम इसको लोड को ओवरऑल सिस्टम के लोड को बर्दाश्त कर सके, तो हम इस टाई स्विच को बंद कर देते हैं और इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन अगर वो बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो उसको नॉर्मली ओपन ही रहने देते हैं। अब हमारे पास जितना भी सब अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, और सब अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में यूजुअली अब एडवांसमेंट आती जा रही है, स्केडा सिस्टम जो हमारे पास, या स्काडा सिस्टम, व्हाटएवर यू कैन कॉल इट, ये हमारे पास बहुत ज़्यादा यूज हो रहे हैं। और अब इन स्काडा सिस्टम्स की वजह से हमारे पास एक और एडवांटेज क्या आ रहा है कि हम लोग इसको कंट्रोल कर रहे होते हैं, मतलब मॉनिटर कर रहे होते हैं पूरे के पूरे स्विच को, तो ऐसा इस तरह यूजुअली ये नॉर्मल टाई स्विच, ओपन टाई स्विच जो है, इसको ये लोग यूजुअली
मैनुअल की जगह ऑटोमेटिक वर्किंग पे भी लेके आ रहे हैं कि जितना ज़्यादा हमारा स्काडा सिस्टम इंप्रूव होता जा रहा है, जितना हम कंट्रोल ऑनिटर सिस्टम को कर सकते हैं उतना ज़्यादा ज़्यादा हम इसको एडवांसमेंट की तरफ ले जा रहे हैं। लेकिन आज कल सब अर्बन और रूरल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हमारे पास यूजुअली जो होता है वो साइज में छोटा होता है। तो अब यूजुअली इनकी रेटिंग्स जो होती हैं वो 5 MBA से लेके 200 MBA के बीच में कभी कहीं भी आ सकती हैं, लेकिन रिलेटिवली ये छोटा सिस्टम है लेकिन रेटिंग इसकी ओवरऑल वेरी कर सकती है। 5 MBA या 200 MBA हमारे लिए कोई बहुत बड़ा सिस्टम नहीं है पूरे एरिया को कवर करने के लिए। और जितना ज़्यादा हमारे पास एडवांसमेंट आती जा रही है, हम इंटरनेशनल स्टैंडर्डाइज सब स्टेशन लेआउट्स की तरफ आते जा रहे हैं, तो एक हर यूटिलिटी के पास कोई स्टैंडर्डाइज इसका लेआउट होता है सिस्टम का, ट्रांसफॉर्मर साइजिंग का। इसके अलावा स्केडा सिस्टम को भी या स्काडा सिस्टम व्हाटएवर यू कैन से इट, इसको भी प्रोवाइड किया जाता है कि पूरे के पूरे सब जो सिस्टम है सब अर्बन या रूरल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम उसको मॉनिटर किया जा सके। क्योंकि अगर रूरल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो रूरल डिस्ट्रीब्यूशन भी एक बहुत लंबे एरिया पे फैला हुआ सिस्टम है, उस पूरे सिस्टम के हर एक पोल्स को मैन्युअली जाके मॉनिटर करना बहुत मुश्किल काम है। लेकिन अगर हमारे पास ऑटोमेटिक मॉनिटरिंग सिस्टम या स्काडा मॉनिटरिंग सिस्टम हमारे पास कोई मौजूद है तो उसके जरिए इन चीज़ों को आराम से मॉनिटर और कंट्रोल किया जा सकता है। ये हमारे पास यूजुअली हमारे सब स्टेशन का मतलब सब अर्बन और रूरल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का लेआउट होता है सब स्टेशन का। देखें तो यूजुअली जैसे सब अर्बन है, सब अर्बन एरियाज में हम लोगों के पास दो लाइंस आ रही हैं, हमने बीच में एक नॉर्मल टाई ब्रेकर लगाया हुआ है, और लेकिन हमारा है का ओवरऑल रेडियल सिस्टम और उससे मल्टीपल हम लोगों ने ब्रांचेस निकाल लिए और उन ब्रांचेस को सर्व कर रहे हैं। लेकिन है रेडियल सिस्टम, एक पावर सप्लाई है, अगर फॉल्ट आ जाए तो ये सिस्टम अगर झेल सकता है तो नॉर्मल टायर स्विच को हम बंद कर देते हैं, क्लोज कर देते हैं, वरना इसको जिस तरीके से चल रहा है इसको सप्लाई और क्लोज ही रहने देंगे और इसको चलने देंगे। अगर हम बात करें रूरल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की, तो रूरल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में हमारे पास एक ही तरह की मतलब एक ही सप्लाई है होती है यूजुअली, और वही सप्लाई डायरेक्टली ओवरऑल सिस्टम्स को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रही होती है। तो रूरल और सब अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में बेसिकली फर्क सिर्फ नंबर ऑफ कस्टमर्स का है, और फिर फेज के हिसाब से भी है कि सिंगल फेज है कि थ्री फेज है, इन सारी चीज़ों में चलते हैं। प्लस हम कोशिश करते हैं कि सब अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को हम एक रिडंडेंट पाथ प्रोवाइड करते हैं रेडियल सिस्टम होने के बावजूद भी, लेकिन अर्बन के रूरल सिस्टम में ये चीज़ हमारे पास पॉसिबल इस चीज़ लगती है हमारे पास यूजुअली मौजूद। अब अगर हम बात करें अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की, तो अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के सब स्टेशन का यूजुअली लेआउट ऐसा होता है, ये बेसिकली नेटवर्क का लेआउट है कि हर जगह से रिडंडेंट पाथ प्रोवाइड किए गए हैं सिस्टम को, कहीं से भी फॉल्ट आता है तो सिस्टम अगले पॉइंट पे भी कनेक्टेड है और उससे सप्लाई उसको मिल सकती है। फॉर एग्जांपल इस एरिया में अगर फॉल्ट आ जाए, इस सब स्टेशन में अगर इस ट्रांसफार्मर में या इस लाइन में अगर फॉल्ट आ जाए, इसके पास फिर भी एक रिडंडेंट पाथ मौजूद है 3 अलग अलग लाइन से लेने का। तो बेसिकली ये ज्यादा नेटवर्क सिस्टम है जो अर्बन सिस्टम, नेटवर्क सिस्टम हमारे पास हमने पहले देखा था जब हम पढ़ रहे थे रेडियल सिस्टम, रिंग सिस्टम और नेटवर्क सिस्टम। तो नेटवर्क सिस्टम हमारे पास बेसिकली एक्सपेंसिव सिस्टम है, थोड़ा एक्सपेंसिव सिस्टम होता है, तो इसलिए हम उसको सब अर्बन और रूरल एरियाज में लगाते नहीं है, कॉस्ट इफेक्टिव इतना ज़्यादा होता नहीं है, डेंसिटी हमारे पास इतनी ज़्यादा मौजूद नहीं है। लेकिन अर्बन सिस्टम्स में हमारे पास, अर्बन एरियाज में हमारे पास डेंसिटी बहुत ज़्यादा मौजूद है, कस्टमर्स भी हमारे पास बहुत बड़े बड़े आते हैं। इंडस्ट्रियल कस्टमर की अगर बात करें तो शहर के अंदर इतनी बड़ी इंडस्ट्रियल फैक्ट्री हैं या कमर्शलाइज ऑफिस होते हैं इतने शहर के बाहर नहीं होते, तो इस वजह से हम अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को एक अच्छा रिडंडेंट सिस्टम प्रोवाइड करते हैं। इस लेक्चर में इतना ही है, फिर इंशाल्लाह बाकी अगले लेक्चर में इन चीज़ों को आगे बढ़ें।